So now next question reads, as observed from 75 meter high lighthouse from the sea level, the angles of depressions of two ships are 30 degree and 45 degree. If one ship is exactly behind the other on the same side of the lighthouse, find the distance of the between the two ships. सिंपल सी बात है बच्चों, एक लाइट हाउस है. व्हाट डज इट मीन? एक लाइट हाउस है. सर लाइट हाउस क्या होता है? समुंदर में क्या करते हैं, शिप्स को बताने के लिए, दिशा बताने के लिए क्या करते हैं, लाइट हाउस होता है. जैसे सर्कस में लाइट फेंका जाता है कोसों दूर तक, वैसे यहाँ पर क्या होता है, फ्रॉम हियर द लाइट इज थ्रोन टू द शिप टू शो द अंडर वाटर रॉक्स दिखाने के लिए, या टू शो द डायरेक्शंस टू द शिप. During the night time especially, this lighthouse is used. Now, the height of the lighthouse is 75 meters. And what is happening is, this is the line of observation is there. And when a person is standing at the top, and what he sees is, usko do ship dikhai de raha hai. Ek ship usko dikhai de raha hai, D point par. Aur dusra ship usko dikhai de raha hai, C point par. Ya phir pehla ship usko dikhai de raha hai, C point par. Dusra ship usko dikhai de raha hai, 30 degree ya D point par. To maine yahan likha hai, isko position of first ship likha hai. Dekhe to yahan par ye light house perpendicular ka kaam kar raha hai. Ye pani jo hai, wo base ka kaam karna hai. Aur ye imaginary line hai. To yahan se is aadmi ko do ships dikhai de rahe hai. Aur one behind the other. Ye ek dusre ke piche hai. To aapko ye batana hai bachcho, ki what is the distance between the two ships. तो मैंने यहाँ पर क्या किया, ए बी इज द लाइट हाउस, ये पॉइंट सी है. तो डिस्टेंस ऑफ द फर्स्ट शिप फ्रॉम द लाइट हाउस इज एक्स, डिस्टेंस ऑफ द सेकेंड शिप फ्रॉम द लाइट हाउस इज वाई, एंड दिस इज द लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन. दिस इज वाटर, दिस इज द लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन इज पैरेलल टू दिस वाटर, एंड दिस इज द ट्रांसवर्सल. तो ये दोनों अल्टरनेट एंगल्स हो जाएंगे. तो आप देखिए, जेड फॉर्मेशन हो रहा है, दिस इज देयर, दिस इज देयर, दिस इज देयर. तो जेड फॉर्मेशन होने की वजह से ये 30 है, तो ये भी 30 है. और यहाँ पर वो 45 डिग्री बता रहा है, तो आप यहाँ पर भी आप देखिए, दिस इज द लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन, दिस इज द लाइन. तो ये लाइन और ये लाइन दोनों पैरेलल है, और ये ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है. तो ये अगर 45 डिग्री है बच्चों, तो ये भी 45 डिग्री होगा, अल्टरनेट एंगल्स होगा. और इसका मतलब ये है कि हम लाइट हाउस के ऊपर खड़े हैं, वी आर स्टैंडिंग ऑन द लाइट हाउस, वी आर नॉट एंटरिंग इन टू वाटर, एंड फ्रॉम देयर वी कैन सी द एंगल ऑफ डिप्रेशन ऑफ दीज टू शिप्स, एंड स्टिल वी कैन फाइंड द डिफरेंस बिटवीन द टू शिप्स. सो हाउ वी कैन डू इट, लेट अस सी इट नाउ. सो व्हाट आई विल डू हियर इज, आई विल राइट दैट एंगल एफ ए डी and angle ADB, they are equal because alternate angles. So first thing that I'll write to write here is angle FAD, angle FAD and angle ADB, FAD is equal to angle ADB is equal to 30 degree, is equal to 30 degree. Similarly, angle FAC and angle ACB is equal to 45 degree. Angle FAC, angle FAC and angle ACB is equal to 45 degree. And the reason behind it is, why it is equal is alternate interior angles, because of alternate interior angles. So position of the first ship we have taken it as x, position of the second sixth ship we have taken it as y, and always there is a golden rule, always start with 45 degree, because it is always easy to go ahead with tan 45 is always 1. So this is the opposite side and this is the base. Opposite side is the lighthouse and base is the water. So what I'll do here is, in triangle, in right angled triangle ABC, in right angled triangle ABC, tan 45 degree is equal to AB upon BC. Tan 45 degree is AB upon BC, and tan 45 degree, the value of tan 45 is AB. The length of AB is, it is given as 75, and this is given to us as x.
So what I get is, if I cross multiply, I am going to get x as 75 meters. That means distance of the first ship from the base of the lighthouse is 75 meters. So this is the beauty of trigonometry. You are not entering into the water, standing at the top of the lighthouse. By seeing only the angle of depression, you can find out the distance of the first ship. Depression मतलब नीचे वाला angle. Next, दूसरा triangle की बात करेंगे हम. A B D triangle लेंगे. वहाँ पर लाइटहाउस इज अपोजिट साइड और ये बेस का काम कर रहा है. तो अगेन हम दूसरा लेंगे राइट एंगल ट्राइंगल. इन राइट एंगल ट्राइंगल ए बी डी, इन राइट एंगल ट्राइंगल ए बी डी हम एक काम करेंगे, वी विल टेक टैन 30 डिग्री इज इक्वल टू ए बी बाय डी बी या बी डी. सो tan 30 की वैल्यू है 1/√3. tan 30 की वैल्यू है 1/√3 और AB की वैल्यू आप जानते हो 75 है और BD की वैल्यू हमने ले रखा है y. तो BD की वैल्यू हमने लिया है y. इफ आई क्रॉस मल्टीप्लाई चिल्ड्रन, सो व्हाट आई एम गोइंग टू गेट इज y इज इक्वल टू 75√3 मीटर्स. यानी व्हाट डिड आई गेट, द डिस्टेंस ऑफ द फर्स्ट शिप फ्रॉम द बेस इज x एंड x इज इक्वल टू 75 मीटर्स. द डिस्टेंस ऑफ द सेकेंड शिप फ्रॉम द बेस इज 75√3 मीटर्स. एंड इफ आई वॉन्ट द डिस्टेंस बिटवीन द टू शिप्स, देन y माइनस x विल बी इक्वल टू दिस डिस्टेंस. तो व्हाट आई कुड डू इज डिस्टेंस बिटवीन टू शिप्स इज इक्वल टू y माइनस x. एंड चिल्ड्रन y इज 75√3, x इज 75. सो 75 इफ आई टेक कॉमन, तो दिस विल बी √3 - 1 मीटर्स. सो दिस इज द आंसर. सपोज इन द एग्जामिनेशन इफ दे गिव द वैल्यू ऑफ रूट थ्री एज 1.73, देन 1.73 - 1 विल बी इक्वल टू 0.73. सो 75 × 0.73 डिपेंड्स अपॉन द सिचुएशन. तो वेरी सिंपल, फर्स्ट ट्राइंगल यू हैव टू टेक, यू गॉट एक्स एज 75. सेकेंड ट्राइंगल इफ यू टेक, यू आर गेटिंग वाई एज 75√3. एंड द डिफरेंस ऑफ द डिस्टेंस ऑफ द टू ट्राइंगल्स टू बेसिस विल गिव यू द डिफरेंस बिटवीन द शिप. सो दैट्स ऑल. Next year, a 1.2 meter tall girl spots a balloon moving with the wind in a horizontal line at height of 88.2 meters from the ground. The angles of elevation of the balloon from the eyes of the girl at an instant is 60 degree. After some time, the angle of elevation reduces to 30 degree. Find the distance traveled by the balloon during the interval. Okay, these two problems are almost same. Here ships is there, here balloon is there. Here angle of depression is there, here angle of elevation is there. What does it mean? इसका मतलब क्या होता है? Try to understand the problem first. Problem समझने की कोशिश करो. एक लड़की है जिसका हाइट है 1.2 मीटर्स, वो बलून को देख रही है एट सम टाइम, हवा में बलून को देख रही है और बलून का हाइट है 88.2 मीटर. तो एक समय एट सम पॉइंट, क्योंकि बलून वहीं पर नहीं रहता है, एट सम पॉइंट उसको लगता है कि सर ये बलून तो 30 डिग्री है, बलून तो 30 डिग्री है. ओके, फिर थोड़ी देर बाद वह बलून आगे उड़ता चला जाता है और वो जो एंगल ऑफ एलिवेशन पहले, क्योंकि बलून आंखों के सामने था इसीलिए उसका एंगल ऑफ एलिवेशन ज़्यादा था. अब क्योंकि बलून दूर चला गया इसीलिए एंगल ऑफ एलिवेशन क्या हो गया, रिड्यूस हो गया. कितना रिड्यूस हो गया? इट हैज़ रिड्यूस टू 30 डिग्री. तो आपको ये बताना है कि बलून के बीच की दूरी कितनी है. यहाँ पर आप शिप के बीच की दूरी ढूंढ रहे थे, यहाँ पर आप क्या करें, बलून के बीच की दूरी ढूंढ रहे हैं. तो एक बात याद रखना कि 1.2 मीटर जो है एंगल ऑफ लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन यहाँ ग्राउंड से नहीं होता है, क्योंकि लड़की जमीन पे सो के नहीं देख रही है, लड़की ऐसे देख रही है. इसीलिए टोटल हाइट ऑफ बलून में से
1.2 आपको माइनस करना पड़ेगा. यू कैनॉट से दैट बलून इज एट द हाइट ऑफ 88.2 फ्रॉम द लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन. फ्रॉम द लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन टोटल हाइट माइनस द हाइट ऑफ द गर्ल विल बी द हाइट ऑफ द बलून फ्रॉम द लाइन ऑफ ऑब्जर्वेशन. तो एक बात हमको याद रखना पड़ेगा कि ये लेंथ जो है जो होगा इसको हमने अगर एक नाम दे देंगे. यहाँ देखिए आप ए बी सी डी ई एफ है तो इसको हम यहाँ पर एक नाम दे देंगे जी. इसको नाम हम दे देंगे जी. तो एफ जी की लंबाई और ई डी की लंबाई जो होगी वो होगी एफ जी की लंबाई और ई डी की लंबाई वो होगी टोटल हाइट ऑफ द बलून 88.2 मीटर्स में से हाइट ऑफ द गर्ल 1.2 और वो होगा 87 मीटर्स. ये आप कान खोल के सुन लेना, इसको कभी गलती नहीं करना. अब हम काम की बात करेंगे तो हमको बताना है कि बलून कितनी दूरी पर है, यानी फिर से वही सिलसिला होगा. तो ये बलून अगर यहाँ पर है तो आप देखिए कि फर्स्ट पोजीशन ऑफ द बलून हम एक्स लेंगे और सेकंड पोजीशन ऑफ द बलून हम क्या करेंगे वाई लेंगे, जैसे हमने यहाँ पर लिया था. और वो y माइनस एक्स कर देंगे तो हमको मिल जाएगा द डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय द बलून, कितना बलून ने ट्रैवल किया. तो यहाँ पर सेम थिंग आई डू इन राइट एंगल ट्रायंगल, इन राइट एंगल ट्रायंगल ए जी एफ ये अपोजिट साइड होगा और ये बेस होगा. तो ये डिस्टेंस ऑफ द बलून इनिशियल पोजीशन का हमने x लिया है तो tan 60 डिग्री हम लेंगे. tan 60 डिग्री इज इक्वल टू जी एफ बाय ए जी. तो tan 60 डिग्री की वैल्यू है √3 और जी एफ अभी हमने आपको बताया कि वो होगा 87. अभी हमने आपको बताया था कि जी एफ क्या होगा, टोटल हाइट ये नहीं लेना. बहुत सारे बच्चे यहीं पर गलती करते हैं, मत लीजिए क्योंकि लड़की 1.2 मीटर हॉल है, हाइट है उसका. तो जी एफ इज 87 बाय ए जी, यानी एक्स हमने ले रखा है तो एक्स. तो अगर हम यहाँ पर एक्स की वैल्यू चाहते हैं तो एक्स इज इक्वल टू 87 बाय √3 और 87 बाय √3 अगर है तो 87 बाय √3 इंटू √3 बाय √3 तो ये होगा x इज इक्वल टू 87 √3. √3 इंटू √3 इज 3. 3 वन ज़ार 3, 3 20, 3 टू ज़ार 6, 3 नाइन ज़ार 27. यानी x की वैल्यू होगी 29 √3 मीटर्स. द डिस्टेंस ऑफ द बलून, इनिशियल डिस्टेंस ऑफ द बलून इज 29 √3. नेक्स्ट हम लेंगे tan 30. तो tan 30 में हम क्या करेंगे, ED अपॉन AD लेंगे. तो इन राइट एंगल ट्रायंगल ED EAD. तो इस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर अगर मैं tan 30 लेता हूँ तो tan 30 इज इक्वल टू ED अपॉन AD. तो tan 30 की वैल्यू है 1 अपॉन √3. ED अभी आपको हमने बताया था कि दोनों का लेंथ कितना होगा, 87 होगा और AD का लेंथ जो है वो हमने लिया था y. अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो व्हाट आई विल गेट इज y इज इक्वल टू 87 √3 मीटर्स. दैट मीन्स After some moment, क्योंकि बलून वहाँ पर काफ़ी देर के लिए वहीं नहीं रहेगा, हवा आ रही है तो बलून उड़ेगा ज़रूर. तो ये after next moment उसका जो पोजीशन है वो 87 √3 है. तो आपको क्या ढूंढना है, डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय द बलून, यानी y माइनस x आप कीजिए. तो डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय बलून इज इक्वल टू 87 √3 माइनस
29 रूट 3। तो अगर आप उसको माइनस करोगे तो आपको मिलेगा 17 माइनस 9 इज 8, यहाँ कैरी 1 बचेगा और 7 माइनस 2 इज 5, सो 58 रूट 3 मीटर्स। दिस इज 87 रूट 3 मीटर्स एंड दिस इज 58 रूट 3 मीटर्स। तो हमने क्या किया, दिस डिस्टेंस माइनस दिस डिस्टेंस विल बी इक्वल टू दिस वन। तो बच्चों देखिए, लगभग दीज टू प्रॉब्लम्स आर सेम, द ओनली थिंग इज हियर अंडर वाटर ऑब्जेक्ट्स आर देयर एंड डिप्रेशन इज गिवन, हियर द टॉप द बलून्स आर देयर एट द स्काई एंड यहाँ पर भी आपको डिस्टेंस ट्रेवल ढूंढना है। सो इसीलिए मैंने इन दो प्रॉब्लम्स को क्लब करके आपको इस वीडियो में मैं देने की कोशिश कर रहा हूँ। होप यू माइट हैव एंजॉयड इट।